मेरी इंतहा निगारिश यही है तेरे नाम से इब्तदा कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तो वस्सलाम अला रसूल करीम अल्लाह के रसूल सलाम तशरीफ़ फरमा है और भी सहाबा बैठे हुए हैं एक शख्स है नाम सोलेबा है अर्ज़ किया अल्लाह के रसूल मेरे रिज्ज में बरकत की दुआ कीजिए जब उसने ये कहा अल्लाह के रसूल सलातम ने उसकी तरफ़ देखा कहा सोलहबा जो तेरे पास है मफहम है उस उसदी का जो तेरे पास है वो बेहतर है उस पर अल्लाह का शुक्र अदा कर यहाँ ये बात रुक कर मैं आगे जाने से पहले बताऊँ कि हम भी जो कुछ हमारे पास है उस पर शुक्र अदा करना भूल जाते हैं और जो हमारे पास नहीं है उसी की तक दो करते हैं उसी के लिए शोर मचाते रहते हैं कभी नहीं सोचते जो अल्लाह ने दिया है उस पर शुक्र अदा ना अल्लाह की हिकमत है जिसको वो देता है ऐसा नहीं है कि उसे मालूम नहीं है मगर उसकी हिकमत है उसने खुद कहा कि मैंने आपको फतल्लाबाद हम वलाबाद दुनियावी तौर पर भी दीनी तौर पर भी जिसमानी तौर पर भी माली तौर पर भी एक को दूसरे पर जब फजीलत देता हूँ तो मेरी हमत है अल्लाह मुझे और आपको जो कुछ उसने दिया है उसमें अल्लाह बरकत अता फ़रमाए और मुझे और आपको शुक्र अदा करने के तो, तोफ़ी अता फ़रमाए फरमाया आपने शलबा जो कुछ अल्लाह ने दिया है इस पर शुक्र अदा कर फरमाया है अल्लाह के रसूल मेरे रोज़गार में बरकत की दुआ करो अल्लाह के रसूल ने दुआ करी उसके लिए पहले शख्स हर रोज़ पांच वक्त की नमाज मस्जिद नबवी में रसूल अल्लाह वसल्लम के पीछे पढ़ा करता था अब जब भीड़ भीड़ बकरियां उसने ली, उसमें बरकत होने लगी तो उसकी नमाज़ें भी पांच की बजाय चंदी रह गईं और और ज्यादा हुआ तो फिर मदीने से बाहर निकलकर कोई जगह लेनी पड़ी होगी अब वो कभी कभारी आता था या कभी जुम्मे की नमाज पढ़ने आता था एक मरतबा रसूल वसल्लम ने पूछा किसी साहबी के शलबा का क्या हाल है उसने बता दिया कि अल्लाह के रसूल इस तरह है अल्लाह सुनते ही फरमाया अफसोस शोलबा पर अफसोस शोलबा पर अफसोस पर अल्लाह पर क्या रह गया होगा शबा के पास उस वक्त जब अल्लाह के रसूल ने तीन मरतबा उस पर अफसोस का इजहार किया एक साल गुजर गया जिस तरह अल्लाह के रसूल सलाम साल भर के बाद हर जगह अपने आमिल भेजा करते थे ज़कात वसूल करने के लिए शोले अब ये मालूम नहीं उस वक्त क्या रिवाज होता होगा कुछ परवाना देते होंगे किसी आदमी को भेजते होंगे वो जब शख्स वहाँ गया सोलेबा से कहा ज़कात के लिए कि मैं अल्लाह के रसूल का आमिल हूँ ज़कात लेने आया हूँ वजह ये कि शलबा उस आमिल के हाथ चूमता तू रसूल मकबूल अल्लात की तरफ से आया है मेरी तरफ जकवात लेने के लिए तू काबिल है कि मैं तेरी आँखें चूमूँ वो आँखें जो रसूल को देखती होंगी मैं तो बहुत अरसे से नहीं देख सका क्या बदकिसमती थी उस उसलबा की देखते ही फरमाया जकवात ये तो मेरे माल पर मांग रहे हो ये तो मुझे लगता है चीज़ की बहन है अल्लाह क्या स्टेटमेंट था जो उसने दिया मोहर लगा दी अपनी बदकिस्मती पर आमिल आम ने कहा फिर सोच ले फरमाया अभी तो जाओ मैं सोचता हूं दूसरे शख्स को देखिए बनी सुलेम का एक शख्स ये आमिल वहां से वहां गया वो शख्स जितनी जकत उस पर बनती थी उससे बेहतरीन दो ऊंट लेकर आया आमिल ने कहा कि ये उस ज़क़ात से ज्यादा हैं जो मैं तुमसे लेने आया हूँ इस माल पर इतनी ज़क़ात नहीं बनती फरमाया उस साहबी ने कि ये मैं अपनी खुशी से दे रहा हूँ मेरे अल्लाह ने मुझे दिया है मैं उस अपने बेहतरीन माल में से उसके लिए माल दूंगा अल्लाह ने अपने हबीब साम को वही के ज़रिए इस आदमी की नीयत इस सहाबी की नीयत भी फरमा दी आपने वहीं बैठे बैठे उसके हक में दुआ खैर की यह आदमी ये आमिल फिर दोबारा शोरबा के पास गया शोरबा ने कहा अभी तो चले जाओ मैं बाद में सोचूंगा। ये आमिल अभी पहुंचा ही था रसूल सल्ला की खिदमत में आ पले सलात सलाम तो रमतुल्लमीन है आमिल को देखते ही कहते हैं अफसोस सोले भाग बर्बादी पर अल्लाह अकबर जब उस शख्स के अजीज़ अकरबा को मालूम हुआ उसके कबीले वाले भागे भागे उसके पास पहुँचे फरमाया अल्लाह के नबी की जबान से ये लफ्ज़ तेरी बर्बादी के लफ्ज तेरे लिए निकले फौरन जा भाग कर जा और माफी मांग शोलबा भागा हुआ आया अल्लाह के नबी के कदमों में गिर पड़ा कि ये ज़कात हाजिर है फरमाया अब तेरी जक़ात कबूल नहीं होगी रोता रहा गिड़गिड़ाता रहा अल्लाह के रसूल ने वापस कर दिया क्या रहा सोलेबा के पास अल्लाह के रसूल इस दुनिया से पर्दा करके सोलेबा की जकात नहीं ली अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के बाद अबू बकर रजी अल्लाह तुम का जमाना आया सोलेबा आता है रहा है कहता है अबू बकर मुझे जानते हो मैंने क्या क्या कुछ किया है मेरी जक़ात तो ले लो अबू बकर ने कहा सोलबा जिस शख्स की जकत को अल्लाह के रसूल ने इनकार कर दिया हो अबू बकर किस तरह ले सकता है अबू बकर अल्लाह तु का जमाना में गुजर गया जक़त नहीं ली उमर रजी अल्लाह तु आए जक़ात नहीं ली हजरत उस्मान रजी अल्लाह तन के जमाने तक जक़़त नहीं ली गई शलबा का हजरत उस्मान रजी अल्लाह तन के जमाने में इंतकाल हो अंदाज़ा लगाइए रोजी में बरकत की दुआ उसने की अल्लाह ने रोजी बढ़ा भी दी मगर उसकी नीयत किस तरह खराब हुई उसने सोचा नहीं अपनी बर्बादी का फैसला जमीन पर ही करवा गया हम में से आप में और हम में से भी कितने हैं। जो कुछ अल्लाह ने दिया है उस पर उसका शुक्र अदा करने के बजाय रोते ही रहते हैं हमें क्या मालूम नहीं कि वह गैब है हमारी भलाई हमसे ज्यादा जानता है अल्लाह मुझे और आपको तफीक दे उसने मना नहीं फरमाया हलाल रिजक कमाने से उसने मना नहीं फरमाया लाखों और करोड़ों भी जमा करने से मैं मैं कुर्बान जाऊँ एक के जिसने कहा कि अल्लाह ने लाख और करोड़ बनाने से मना तो नहीं किया मगर इस ज़मीन पर रहकर करोड़ों रुपए हलाल जरिए से कमाना मुमकिन नहीं है अल्लाह मुझे और आपको तोफीक दे कि जो कुछ उसने दिया है उस पर उसका शुक्र अदा करें उसका फजल मांगें, उससे सवाल करें उसकी रहमतों का उसके फ़सल का अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक दे कि जब हम इस जहां से गुजरें तो अल्लाह हमें उन बंदों में शुमार कर ले जिनसे इंशाअल्लाह उस दिन व राजी होगा व मा मुबीन व आखिर दावाना अनुद्दुल्ल